न्यू लुक्स ब्यूटी। पुराना मॉडल आओ तो यहाँ करके चले जाओ। देख लो क्या सीन है इधर का। बहुत दवाई दी है यार, बहुत ज़्यादा। मेरी ब्लड टेस्ट भी हुआ। ये क्या हो रहा है तेरे को? ये क्या हुआ तेरे को ये? तो हेलो गाइस, मेरा नाम है अरुण, आप देख रहे हो अरुण मोटिवेट गेमिंग। मैं बहुत बीमार हो गया यार। आप सोच रहे होंगे कि इतने दिन मेरी वीडियो क्यों नहीं आई। वीडियो इसीलिए नहीं आई कि मैं बहुत ज़्यादा बीमार हो गया, मुझे खांसी बहुत है। 3 हफ्ते हो गए हैं। मगर मैंने जो हैप्पी बर्थडे वाली वीडियो चढ़ाई थी, मगर मैंने उस पर क्या बोलते इतना ज़्यादा खांस रहा था कि आपको मतलब कि ध्यान से देखना वो वीडियो। आप देखना उस पर मैं हंस रहा हूँ, सॉरी हंस रहा नहीं, खांस रहा हूँ यार उस पर मैं यार। इसीलिए कि इसीलिए क्या बोलते हैं, मैं जा रहा हूँ आज डॉक्टर के पास, ठीक है। वीडियो में बने रहना। और क्या बोलते हैं डॉक्टर क्या कहते हैं वो मैं क्या देखते हैं। क्या बोलते हैं, एक्सरे के लिए बोलते हैं, टेस्ट करवाने के लिए बोलते हैं, पता नहीं किसके लिए बोलेंगे, बट ठीक है वीडियो में बने रहना। ओके, अब मिलते हैं आगे। मैं अपने डैड की चाबी लेकर निकल पड़ा हूँ, क्या बोलते हैं, निकल पड़ा हूँ मैं, ठीक है। तो डैडी आ रहे हैं पीछे, तो फिर करते हैं उनका वेट। क्या हाल है? और कहाँ जा रहा है? दुकान पे। और ठीक ठाक? हाँ। कर दे। हाय। तो अभी इसीलिए कि मैं क्या बोलते आपके लिए इतनी अच्छी एक वीडियो, कल मैं सोच रहा हूँ वीडियो बनाऊँ आपके लिए, एक प्रैंक वीडियो, मतलब कि डांस प्रैंक वीडियो, ठीक है। क्रेज़ी डांस करूँगा, ठीक है। मैं मतलब कि कल जा रहा हूँ, तो इसलिए भर भर के प्यार देना। और आपकी सपोर्ट बड़ी अच्छी है मेरे पास, तो इसलिए थैंक्स यार सपोर्ट देने के लिए। थैंक यू यार, मतलब कि आप जितनी सपोर्ट करोगे ना उतना मैं मोटिफाई होता हूँ, आपको पता है, मोटिवेट होता हूँ। तो इसलिए अपने चैनल का नाम भी रिमोटिवेट गेमिंग है। मेरी बात है रिमोटिवेट और मोटिवेट, ये अलग अलग होते हैं। और चलो कुछ भी, ठीक है। फिर अभी हम निकल पड़े हैं, निकलने जा रहे हैं, ठीक है। मिलते हैं आगे आगे। फाइनली हम डॉक्टर के पास पहुंच गए हैं। पापा बता रहे हैं कि क्या बोलते हैं डॉक्टर नहीं आया है, तो इसलिए कि क्या बोलते हैं हमने इधर इधर का प्लान कैंसिल हुआ। हम जा रहे हैं दूसरी साइड, चौपड़ा शाप करते हैं थोड़ा कुछ, देखते हैं। वहाँ पे बोल रहे हैं कि डैडी बोल रहे हैं कि वहाँ पे दिखा देते हैं, तो फिर मिलते हैं फिर चौपड़ा शाप जाके। इधर लिखा है न्यू लुक्स ब्यूटी। पुराना मॉडल आओ तो यहाँ करके चले जाओ। पुराना मॉडल आओ तो यहाँ होके आ जाओ, फिर चले जाओ। दवाई ले ली है मैंने यार, दवाई मिल गई, तो फिर चलते हैं अभी घर पे। अभी हो रहा है डैड का वेट, डैड आएंगे तो फिर चलते हैं। डैड का वेट कर रहा हूँ। देख लो क्या सीन है इधर का।
ये स्टीम करने के लिए बोला है उन्होंने, ऑक्सीजन के लिए बोला है, ऑक्सीजन करनी है इसकी। बहुत दवाई दी है यार, बहुत ज़्यादा, कैसे खाऊंगा, खाना तो पड़ेगी ना। अब बुखार इतना बुखार मतलब कि बहुत ज़्यादा खांसी है मेरे को, बहुत ज़्यादा। तभी आप सोच रहे होंगे कि ये क्या बोलते हैं, क्यों नहीं आई आपकी वीडियो वगैरह। आप गुस्सा भी हो रहे होंगे, पर क्या करें, कि 2-2 टाइम पीनी है, 2 बार पीनी है। अब गुस्सा भी हो रहे होंगे, मगर क्या करें, सॉरी। मेरी ब्लड टेस्ट भी हुआ। फिर हम जा रहे हैं अभी घर पे, तो ठीक है फिर शायद अभी हम जा रहे हैं घर पे, ठीक है फिर। तो ठीक है फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बाय। ये क्या हो रहा है तेरे को, ये क्या हुआ तेरे को ये?